Okay, so today we are going to start with next unit EMI and AC. Okay, full form of EMI is electromagnetic induction. Electromagnetic induction. EMI. In 10th standard, you have done that already. ठीक है? कुछ याद है EMI क्या था? कोई बता सकते हैं? What was EMI? Anybody having a rough idea? It was related to which experiment? It was related to which experiment? पता है? किसी को याद है? It was related to which experiment? EMI phenomenon, electromagnetic induction, and it was the principle of which device? इट वॉज द प्रिंसिपल ऑफ जनरेटर एसी जनरेटर टेंथ में आपने किया था ना मोटर एंड जनरेटर तो इट फॉर्म्स द प्रिंसिपल ऑफ जनरेटर वहां पे आपने किया हुआ है ओके सो आई टेल यू एक्सपेरिमेंट रिलेटेड टू दिस इज फैराडेज एक्सपेरिमेंट ओके सो लेट अस स्टार्ट विद फैराडेज एक्सपेरिमेंट So what did Michael Faraday do? He had taken a coil of wire. He had taken a coil of wire, a galvanometer and a magnet. सिर्फ तीन चीजें ली हुई. He took a coil of wire, a galvanometer and a magnet. Only three things. Now, what were different observations of his experiment? When the coil and magnet were stationary, there was no deflection in the galvanometer, indicating that there is no current in the circuit. Number two, when he moved the magnet towards the coil, there was some deflection in the galvanometer. Okay? Same way, he observed the same type of deflection when he kept the magnet stationary and moved the coil towards it. मतलब दोनों में से कोई भी एक चीज मूव करने पे डिफ्लेक्शन होती थी गैल्वेनोमीटर में एक ही टाइप नंबर थ्री नाउ ही मूव द मैग्नेट अवे फ्रॉम द कॉइल अगेन देयर वाज डिफ्लेक्शन इन द गैल्वेनोमीटर बट नाउ इन द ऑपोजिट डायरेक्शन अब उसकी डायरेक्शन चेंज हो रही सेम डिफ्लेक्शन वाज ऑब्जर्व्ड व्हेन ही केप्ट द मैग्नेट स्टेशनरी एंड मूव द कॉइल अवे नाउ ठीक है मतलब दोनों में से कोई भी अगर वो अवे लेके जा रहा था तो उससे क्या हो रहा था डिफ्लेक्शन रिवर्स हो जाती पहले से रिवर्स हो गई फिफ्थ ऑब्जर्वेशन वॉज व्हेन ही मूव द मैग्नेट और कॉइल फास्टर अमाउंट ऑफ डिफ्लेक्शन वॉज मोर नीडल उतनी दूर तक जाती थी डिफ्लेक्शन उतनी ज्यादा होती थी जितना वो फास्ट उसको मूव करता था मैग्नेट को या कॉइल को सो दीज वर डिफरेंट ऑब्जर्वेशन बाय माइकल फैराडे Is that clear? So these were different observations of Michael Faraday. Are the observations clear to you? Those who came late, I am repeating for them. Michael Faraday, in his experiment, he had taken a coil, a galvanometer, and a magnet. When there was no movement. Coil and magnet were at rest. There was no deflection in the galvanometer. When he moved the coil or magnet towards each other, there was some deflection in the galvanometer. When he moved the coil or magnet away, the deflection reversed. And when he moved the magnet or coil faster, amount of deflection was great. So, ये थी उसकी सारी observations. On the basis of his observation, he explored. And he stated two laws. So, what were Faraday's laws on the basis of these observations? Faraday's laws of EMI. First law is whenever there is a relative motion, क्योंकि हमने कहा ना या तो coil भी move कर सकता है magnet भी मतलब relative motion होगी. Whenever there is a relative motion,
between a coil and a magnet, whenever there is a relative motion between a coil and a magnet, तो क्या होता है? An induced EMF is produced in the coil. उसी की वजह से गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन आ रही है. An induced EMF is produced in the coil. So whenever there is a relative motion between a coil and a magnet, an induced EMF is produced. And this phenomenon is called electromagnetic induction. So Faraday's first law and electromagnetic induction are the same. तो इसका जो first law है उसी को हम EMI भी बोलते हैं. This process of generation of induced EMF is called electromagnetic induction. Fine? Clear? So I repeat, whenever there is a relative motion between a coil and a magnet, and induced EMF is produced in the coil, this phenomenon is called electromagnetic induction. ठीक है? और इसको in other words, in simple words, आप ऐसे भी कह सकते हो, हमारे पास एक coil है, उसको हमने magnetic field में रख दिया. If we rotate the coil, motion ही देनी है ना किसी भी तरह से. If we rotate the coil, then induced EMF will be produced in the coil. So that is why this is the principle of generator. Generator में ऐसे ही करते हैं. We move the shaft of generator, right? Motion होती है. वहां magnetic field generated होता है. तो जब वो coil magnetic field में rotate करता है, motion होती है, तो induced current या EMF produce होती है, electricity produce होती है. Okay, fine. Second postulate, second law. The magnitude of that induced EMF, magnitude of induced EMF is directly proportional to rate of change of magnetic flux. अब ये flux क्या होती है? आपने first unit में electric flux पढ़ी है ना, phi. Who will tell me what is electric flux? What is electric flux, students? Yes, who will tell me? Anji? E dot ds होते हैं. D5 is equal to E dot ds. हाँ, E dot ds. Electric field into area vector का था. मतलब meaning क्या है इसका? Electric flux थी क्या? मैं electric lines को force. हाँ, electric lines का number. Number of lines को कहते हैं flux. ठीक है? अब हम यहाँ पे आते हैं मैग्नेटिक फ्लक्स. सेम वे दिस इज नंबर ऑफ मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स. अब रीजन क्या है, ऐसे हो क्यों रहा है, ये मिरेकल कैसे हो रहा है कि हमने एक मैग्नेट को मूव किया, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो गई. गवर्नमेंट इतने वो कर रही है, ट्राई कर रही है एनर्जी क्राइसिस को ओवरकम करने के लिए, इतने पावर कट्स लगते हैं उनको, नए नए सोर्सेस को एक्सप्लोर किया जा रहा है इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए. तो अगर इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन इतनी ही इजी थी कि एक मैग्नेट मूव किया और चलो जी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो गई, तो फिर हमें क्या जरूरत है और सोर्सेज की तरफ देखने के लिए? हम क्यों कहते हैं कि हमारे जो रिसोर्सेज है वो एक्सटिंग्विश हो रहे हैं, हम क्यों कहते हैं? व्हाट इज द रीजन? तो ये मिरेकल नहीं है. वन फॉर्म ऑफ एनर्जी इज बीइंग कन्वर्टेड इनटू द अदर हियर. ठीक है, एनर्जी की कन्वर्जन हो रही है, एनर्जी की प्रोडक्शन नहीं हो रही है यहाँ पे. तो रीजन ये है कि आपको पता है कि मैग्नेट हैज मैग्नेटिक लाइंस अराउंड इट, इट हैज मैग्नेटिक फील्ड अराउंड इट. तो जब ये दूर है कॉइल से, तब इसकी लाइंस कॉइल में एंटर नहीं कर रही है. बट व्हेन वी स्टार्ट मूविंग द मैग्नेट टुवर्ड्स द कॉइल, मैग्नेटिक लाइंस स्टार्ट एंटरिंग द प्लेन ऑफ कॉइल. मैग्नेटिक लाइंस इसमें एंटर करना स्टार्ट हो जाती है. उसकी वजह से नंबर ऑफ मैग्नेटिक लाइंस लिंक्ड विद द कॉइल स्टार्ट्स इंक्रीजिंग. नंबर ऑफ लाइंस को क्या कहते हैं? फ्लक्स. तब मैग्नेटिक फ्लक्स इसकी इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाता है. ये रीजन है. तो क्योंकि लाइंस इसमें एंटर करना स्टार्ट हो गई, तो इसकी फ्लक्स बढ़ गई. और जब भी फ्लक्स टाइम के साथ चेंज होती है, ठीक है, जब भी मैग्नेटिक फ्लक्स टाइम के साथ चेंज होती है, इंड्यूस्ड ईएमएफ उसके प्रोपोर्शनल है, वो प्रोड्यूस होती है. सो रिलेटिव मोशन, आप इसका एक और डेफिनेशन लिख लीजिए फर्स्ट लॉ की. Before we write second law, you write one more definition of Faraday's first law. और डाल के लिख लीजिए, वो EMI की भी एक और definition हो जाएगी. और whenever there is a change in, whenever
there is a change in magnetic flux. Whenever there is a change in magnetic flux linked with a coil, whenever there is a change in magnetic flux linked with a coil, an induced EMF is produced. And on the other hand, when we move the magnet away, tab kya hota hai? Lines usme se bahar nikalni start ho jati hain. Flux decrease honi shuru ho jati hai. To wo jo magnetic lines hai, usme se bahar nikal jati hain. Magnetic flux linked with the coil starts decreasing. To isliye jo induced EMF hai, wo reverse ho jati hai. हाँ जी, क्या होती है? जब हम मैग्नेट को दूर लेके जाते हैं तो लाइंस कॉइल में से बाहर निकल जाती है, इसकी फ्लक्स डिक्रीज हो जाती है. सो दैट्स व्हाई द इंड्यूस्ड ईएमएफ दैट रिवर्सेस इट्स डायरेक्शन. डिफ्लेक्शन होती है फिर से, क्योंकि फिर से चेंज हो रही है फ्लक्स, चाहे इंक्रीज हो या डिक्रीज हो, फ्लक्स चेंज हो रही है. जब भी फ्लक्स चेंज होगी इंड्यूस्ड ईएमएफ प्रोड्यूस होगी, ठीक है? बट अब उसकी डायरेक्शन चेंज हो गई. इज दैट ओके नाउ? सो फर्स्ट लॉ इज क्लियर. सेकंड लॉ की स्टेटमेंट लिखिए. ये उस ऑब्जर्वेशन से रिलेटेड है, व्हेन वी सेड दैट व्हेन वी मूव मैग्नेट फास्टर देन मैग्नीट्यूड ऑफ इंड्यूस्ड ईएमएफ इज मोर. क्योंकि जब हम उसको फास्ट मूव करते हैं, रेट ऑफ चेंज ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स इज मोर, उसके वजह से उसका मैग्नीट्यूड ज्यादा होता है, इसलिए उसकी डिफ्लेक्शन ज्यादा आती है. तो लिखो सेकेंड लॉ, द मैग्नीट्यूड ऑफ इंड्यूस्ड ईएमएफ, द मैग्नीट्यूड ऑफ इंड्यूस्ड ईएमएफ इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू या डिपेंड्स ऑन, मैग्नीट्यूड ऑफ इंड्यूस्ड ईएमएफ डिपेंड्स ऑन द रेट ऑफ चेंज ऑफ, डिपेंड्स ऑन द रेट ऑफ चेंज ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स, rate of change of magnetic flux linked with the coil, rate of change of magnetic flux linked with the coil, rate of change of magnetic flux linked with the coil. Clear? ठीक है, तो दोनों लॉस क्लियर हो गए आपको. एंड when we remove the sign of proportionality, we introduce a negative sign here. Negative sign aa jata hai. This negative sign is taken into account in Lenz's law. It is taken into account in Lenz's law. अब Lenz's law क्या है? वो इस negative sign की explanation दे रहा है. इसी में से एक और law निकला है. Now state Lenz's law. It just says that induced EMF जो produce हुई है, that is always opposing in nature. Negative sign shows कि ये जो induced EMF है हमेशा opposing होती है in nature. It opposes the cause producing it. अपने ही cause को ये oppose करती है. Magnet की movement की वजह से produce हुई है ना ये उसी को oppose करती है. कैसे? Let us take up two cases. पहले statement लिखिए. Lenz's law states that induced EMF is always produced in such a direction. Induced EMF is always produced in such a direction that is always produced in such a direction that it opposes the cause. It opposes the cause producing it. It opposes the cause producing it. अपने ही कॉज को यह अपोज करती है. It opposes the cause producing it. ठीक है, तो नेगेटिव साइन ये पता चल रहा है. अब उसका एग्जांपल लेते हैं, लेंजेस लॉ. बिकॉज़ जनरली दिस क्वेश्चन इज आस्क्ड दैट इज लेंजेस लॉ इन अकॉर्डेंस विद लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. यस, दिस इज इन अकॉर्डेंस विद कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. वी आर गोइंग टू एक्सप्लेन दैट. तो पहला केस लेते हैं, व्हेन द मैग्नेट
नॉर्थ पोल ऑफ मैग्नेट इज मूविंग टुवर्ड्स द कॉइल सपोज. पहला केस ड्रॉ कर लीजिए. अब यहां पे इंड्यूस ईएमएफ प्रोड्यूस हुई, इंड्यूस करंट प्रोड्यूस हुआ, ऐसी डायरेक्शन में प्रोड्यूस होगा कि ये मैग्नेट की मोशन से प्रोड्यूस हुआ था उसी को अपोज करेगा. मतलब ये नॉर्थ आ रहा है ना, इसके बाद यहां नॉर्थ जनरेट हो जाएगा. नॉर्थ नॉर्थ को रिपेल करेगा और मैग्नेट का पास लाना मुश्किल हो जाएगा हमारे लिए, बिकॉज इट अपोजेस द कॉस्ट प्रोड्यूसिंग इटसेल्फ. अब नॉर्थ मींस करंट विल फ्लो इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन. आपको बताया था नॉर्थ मींस एंटी क्लॉकवाइज, साउथ मींस क्लॉकवाइज. तो करंट विल स्टार्ट फ्लोइंग इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन. सो डिफ्लेक्शन इन द गैल्वेनोमीटर इज इन द एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन इन द फर्स्ट केस, जब हम सपोज कर रहे हैं कि नॉर्थ पोल आ रहा है. अब ये नॉर्थ नॉर्थ को रिपेल करेगा. इफ वी वॉन्ट टू कंटिन्यू मैग्नेट मूविंग टूवर्ड्स द कॉइल, देन वी हैव टू डू सम वर्क अगेंस्ट दैट रिपल्शन. हमें हार्ड वर्क करना पड़ेगा मैग्नेट को उसी डायरेक्शन में मूव करते रहने के लिए. दिस वर्क डन, वर्क क्या होता है, मैकेनिकल एनर्जी. दिस मैकेनिकल एनर्जी इज कन्वर्टेड इनटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी. सो यस, लेंज़'स लॉ इज इन अकॉर्डेंस विद कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी 100%. इट इज नॉट जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी हियर, इट इज कन्वर्जन ऑफ वन फॉर्म ऑफ एनर्जी इनटू द अदर. इट इज एक्चुअली द कन्वर्जन ऑफ वन फॉर्म ऑफ एनर्जी इनटू द अदर. तो यहाँ पे जो वर्क हमें करना पड़ रहा है अगेंस्ट रिपल्शन, दैट मैकेनिकल एनर्जी इज कन्वर्टेड इनटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी. तो आपको भी पहले मैकेनिकल एनर्जी सप्लाई करनी पड़ेगी, तभी इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोड्यूस होगी. तो ये जनरेशन नहीं है, प्रोडक्शन नहीं है, ये कन्वर्जन. ठीक है, तो ये फर्स्ट केस आप लिख लीजिए अपने वर्ड्स में. मेन लाइन में आपको बता देती हूँ. तो आप पहले ये बताओगे कि व्हेन वी ब्रिंग द नॉर्थ पोल ऑफ मैग्नेट टुवर्ड्स द कॉइल, नॉर्थ इज जनरेटेड दैट अपोजेस द मोशन ऑफ मैग्नेट. आगे मेन लाइन लिखिए. The mechanical work done in moving the magnet towards the coil. Mechanical work done in moving the magnet towards the coil against repulsion. In moving the magnet towards the coil against repulsion. Is converted into electrical energy. Is converted into electrical energy. So the mechanical work done in moving the magnet towards the coil against repulsion is converted into electrical energy. Okay. Second case lete. When the magnet is moving away. अब हम मैग्नेट को दूर लेके जा रहे हैं. दो दूसरा डायग्राम भी ड्रॉ करो आप. ठीक है, ड्रॉ टू डायग्राम्स. नाउ नॉर्थ पोल इज गोइंग अवे. अब नॉर्थ दूर जा रहे हैं तो क्या होगा, यहाँ पे साउथ जनरेट हो जाएगा. इंड्यूस्ड ईएमएफ विल बी प्रोड्यूस्ड इन सच अ डायरेक्शन दैट इट अपोजेस गोइंग अवे ऑफ द मैग्नेट. नॉर्थ दूर जा रहा है तो ये साउथ जनरेट कर देगा, साउथ उसको अट्रैक्ट करना शुरू कर देगा. सो इट विल बी डिफिकल्ट फॉर अस टू कीप द मैग्नेट मूविंग अवे फ्रॉम द कॉइल. ये उसको अट्रैक्ट करना शुरू कर देगा. तो ऑलवेज इट इज प्रोड्यूस्ड इन सच अ डायरेक्शन कि अपने ही कॉज को ये अपोज करती. ठीक है, तो नाउ साउथ पोल विल बी जनरेटेड हियर. साउथ मींस करंट विल बी फ्लोइंग इन द क्लॉकवाइज डायरेक्शन. नाउ अब डिफ्लेक्शन रिवर्स हो जाएगी. Now current will be flowing in the clockwise direction and deflection of galvanometer will be reversed now. Deflection of galvanometer will be reversed. ठीक है, so again against this attraction we have to do work if we want to continue magnet moving away from the coil. We have to do work now against attraction. अब हमें attraction के against hard work करना पड़ेगा, magnet को push करना पड़ेगा उस side. So that mechanical work is again converted into electrical energy. Okay, that mechanical work is again converted into electrical energy.
Is that clear? So I hope Faraday's experiment, observations, and postulates, laws of Faraday, Lenz's law, that is clear to you? Yahan tak clear hai? Yes, koi doubt? अभी मैंने जो आपको बताया वो हम यहाँ पे करते हैं. देखो कॉइल ऑफ वायर है, ये रहा, दिस इज अ कॉइल ऑफ वायर एंड दिस इज अ मैग्नेट हियर एंड दिस इज अ बल्ब इन प्लेस ऑफ गैल्वेनोमीटर. गैल्वेनोमीटर की जगह यहाँ पे हमने बल्ब लगाया हो. चलिए मैग्नेट को लेके आते हैं, नॉर्थ लेके आते हैं. ये देखो डिफ्लेक्शन हुई, ठीक है, रीडिंग आ रही है. और जब हम अवे लेके जाते हैं तब भी हो रही है, अवे लेके जाते हैं तब भी हो रही है, पास लेके आते हैं दूर लेके जाते हैं. सो दिस इज फैराडेज एक्सपेरिमेंट. तो उसने ऐसे ही किया था, राइट? एंड दिस इज फील्ड पैटर्न. यू कैन सी मैग्नेटिक लाइंस आर एंटरिंग एंड मैग्नेटिक लाइंस आर लीविंग. और अब मैं फास्ट मूव करती हूँ, ये देखिए फास्ट, ठीक है. अगर मैं स्लो मूव करती हूँ तो ये देखिए डिफ्लेक्शन कितनी हो रही है बल्ब में, बहुत कम हो रही है. और अगर मैं फास्ट लेके आती हूँ तो कितनी ज्यादा डिफ्लेक्शन होगी, बिकॉज मोर इंड्यूस्ड ईएमएफ इज बीइंग प्रोड्यूस्ड हियर. इज दैट क्लियर? आई कैन रिवर्स द पोल्स ऑफ मैग्नेट ऑल्सो. अब मैं साउथ लेके आ रही हूँ, लाइंस की डायरेक्शन चेंज हो गई, ठीक है. साउथ इधर गया, लाइंस की डायरेक्शन चेंज हो गई. एंड सी, अब मैंने वोल्ट मीटर कनेक्ट किया है, उसकी भी रीडिंग देखिए. स्लो करेंगे तो डिफ्लेक्शन कम है, देखिए. और अगर मैं फास्ट करती हूँ तो डिफ्लेक्शन ज्यादा आती है. दिस इज हाउ यू कैन डू योर ओन सिमुलेशन एट होम ऑल्सो. यू कैन ट्राई एट होम ऑल्सो, राइट? सो दिस इज अबाउट फैराडेज एक्सपेरिमेंट. ऑल राइट, गॉट दिस? सो लेट अस पुट द वैल्यूज नाउ. E is equal to minus d phi by dt है, और फ्लक्स क्या होती है? बिल्कुल वैसे ही B dot ds. और बेसिकली फ्लक्स क्या है? मैग्नेटिक फील्ड इंटू एरिया वेक्टर, इंटू एरिया. बी एस ले लो, बी ए ले लो, वट एवर आप सिंबल ले रहे हो जो एरिया का. इसके यूनिट नोट करिए. तो अगेन फ्लक्स विल बी मैक्सिमम वेन मैग्नेटिक फील्ड इज परपेंडिकुलर टू द प्लेन ऑफ कॉइल, क्योंकि तब थीटा 0 डिग्री होगा. आपका एरिया वेक्टर नॉर्मल होता है हमेशा, तो परपेंडिकुलर का मतलब एंगल 0 डिग्री होगा और फ्लक्स मैक्सिमम होगी. और मिनिमम होगी व्हेन मैग्नेटिक फील्ड इज पैरेलल टू द प्लेन ऑफ कॉइल, पैरेलल टू द प्लेन ऑफ कॉइल. ठीक है, तो अगर हम यहां पे पुट करें माइनस डी बाई डी टी बी इंटू एस, तो ये माइनस बी डी एस बाई डी टी, मतलब कुछ भी आप वट एवर इज कॉन्स्टेंट डिपेंडिंग अपॉन आप सॉल्व कर सकते हो, पुट कर सकते हो, वट एवर. ठीक है, आप वैसे ही सॉल्व कर सकते हो. अब यूनिट देखिए, मैग्नेटिक फ्लक्स का यूनिट, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, वो तो पुट्टी करना है. एसआई यूनिट ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स इज वेबर, वेबर डिनोटेड बाय डब्ल्यू बी इज द एसआई यूनिट ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स, ये नोट कर लीजिए. तो इसका मतलब 1 वेबर इज 1 टेस्ला मीटर स्क्वायर. फील्ड इंटेंसिटी का यूनिट टेस्ला है और एरिया का मीटर स्क्वायर. सो दिस इज द वैल्यू ऑफ 1 वेबर.
CGS unit of flux is Maxwell. Maxwell is the CGS unit denoted by MX. So one Maxwell will become one Gauss centimeter square. Now, using the relation between Tesla and Gauss, meter and centimeter, can you tell me relation between Weber and Maxwell? चलिए बताइए. Tell me relationship between Weber and Maxwell. Relation between Weber and Maxwell. बताइए. कौन बताएगा? सॉल्व करो. वन टेस्ला में कितने गॉस होते हैं? 10^4 एंड 1 मीटर इज 100 सेंटीमीटर. पुट करिए, डिवाइड करके बताइए कितना आ रहा है. 1 वेबर, हाउ मेनी इज मैक्सवेल? कम ऑन हरिया. 1 वेबर इज हाउ मेनी मैक्सवेल? Yes, 1 Weber is equal to how many Maxwell? 1 Weber, check it out, 10^8 Maxwell ke equal hai. So check it out and I'll be asking you tomorrow, right?